और राम राम सा दोस्तों। और आज बरसात की गाड़ी बाढ़ जाग और आई गया ज्वार पापा। बरसात की लगातार 10 दिन बाढ़ जा किया, फिर भी बरसात ना आई। पानी पड़ रही है ज्वार ने अंजनू और रजगो और वह एक पचेती ज्वार भी है बड़ी ने दीगरी हुए थे ना निचला पाड़ और आगे थी जो चाचड़ी आएगी में तो। और आज झूम गयो बादला तो हो रही है, देख लियो पत्तों को ना बादला 1 घंटा में कहीं पहुँचा और 1 घंटा में फंसा जा। 10 दिन हो गया यानी पापा ला गया ज्वार। राम राम सा दोस्तों।